Good morning, children. Today we will learn about the properties of hydrogen halide, that is the compound formed by the reaction of halogen with hydrogen. So you have seen in the previous video that halogens have great affinity towards hydrogen. They react with hydrogen at different conditions of temperature and presence of light and form hydrogen halide of HX type. So if you see the properties of hydrogen halide, then HF, hydrogen fluoride, is liquid, but others are gases, and this is only due to intermolecular hydrogen bonding that exists between the two molecules. And as we know that fluorine in HF contains three lone pairs of electron, so it can make three hydrogen bond with three other molecules, and also it can make the hydrogen bond through hydrogen end, because this bond is polar due to difference of electronegativity. So because of this intermolecular hydrogen bonding, HF has higher boiling point and it is liquid. Now you can see the boiling point of the different hydrogen halides. HF, the boiling point is 293 and HCl is 189, और इसके बाद जब वापस डाउन द ग्रुप जाते हैं तो वापस बढ़ने लगता है. दिस इज अगेन क्योंकि HF में इंटरमॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है और HCl में डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन है, वीक वेंडरवाल फोर्स अट्रैक्शन, सो दैट्स वाई इट इज गैस. और डाउन द ग्रुप जाने पर जो वेंडरवाल फोर्स अट्रैक्शन है वो इंक्रीज करेगा क्योंकि साइज बढ़ती है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट भी फर्दर इंक्रीज होता है. अगर हम बच्चों थर्मल स्टेबिलिटी की बात करें, तो जैसे जैसे हैलोजन की साइज बढ़ती जाएगी, हाइड्रोजन और हैलोजन के बीच का बॉन्ड लेंथ बढ़ता जाएगा, और जैसा हम जानते हैं लॉन्गर द बॉन्ड वीकर द बॉन्ड, तो ये आसानी से टूट जाएगा कम हीट देने पर ही. सो इसीलिए जो थर्मल स्टेबिलिटी है वो डाउन ग्रुप जाने पर डिक्रीज करेगी. एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करें तो वो डाउन द ग्रुप जाने पे इंक्रीज करता है, क्योंकि एच आई बॉन्ड कैन डिसोसिएट्स इजली बिकॉज इट इज लॉन्गर इन वाटर टू गिव एच प्लस. सो एच आई इज ए स्ट्रॉन्गर एसिड देन एच बी आर देन एच सी एल एंड एच एफ इज द वीकेस्ट एसिड ऑफ दिस फैमिली हाइड्रोजन हैलाइड. नाउ रिड्यूसिंग करेक्टर इफ यू सी, सो ऑन गोइंग डाउन द ग्रुप रिड्यूसिंग करेक्टर इंक्रीजेस, क्योंकि जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज करती है, बॉन्ड डिसोसिएट होता है एंड इट गिव्स हाइड्रोजन. Now, if we see the reactivity towards oxygen, then halogens react with oxygen to form halogen oxide. The compound of fluorine with oxygen is not called as oxide, but it is called as fluoride because fluorine is more electronegative than oxygen. The compounds of oxygen with fluorine called oxygen fluoride, and other compounds are called as oxides. In case of fluorine, its compound with oxygen is very unstable because fluorine and oxygen both are highly electronegative element. So they repel each other. So bond exists between them is weaker bond. Now in case of fluorine, it forms oxides in different oxidation state, like +1, +4, +6, +7, like that. Similarly, bromine form Br2O and Br2O. Iodine forms I2O4 and I2O5. If we see children the stability of different halogen oxides, then the stability of oxides of iodine is larger than fluorine, is larger than bromine. This is due to
the longer bond length between iodine and oxygen, it has greater dipole moment, which accounts for its higher stability. In case of chlorine, oxides are stable due to multiple bonding, और ब्रोमीन में ये दोनों फैक्टर ही इसको फेवर नहीं करते हैं, इसीलिए ब्रोमीन ऑक्साइड्स सबसे कम स्टेबल होते हैं. नाउ क्लोरीन ऑक्साइड्स CLO2 एक्ट एज ब्लीचिंग एजेंट इन पेपर एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री. ये टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन पूछा गया है कि CLO2 का वर्क बताइए, सो यूजेस बताइए. तो CLO2 इज यूज एज ब्लीचिंग एजेंट इन पेपर एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री. एक चीज और है CLO2 से रिलेटेड क्वेश्चन कि CLO2 इज ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल, लेकिन ऑड इलेक्ट्रॉन होने के बाद भी ये डाइमर फॉर्मेशन नहीं करता है. इसका कारण ये है कि जो ऑड इलेक्ट्रॉन है इसका, ये डी ऑर्बिटल पर डीलोकलाइज हो जाता है, जिससे इसका पार्टिसिपेशन जो होता है वो डाइमर बनाने में नहीं हो पाता है. जनरली ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स डाइमराइज, बट CLO2 does not, because the odd electron is delocalized over d orbitals. I2O5, अगर आप देखें, I2O5 iodine pentoxide is used for detection and estimation of carbon monoxide in atmosphere, or and also it is used in the estimation of oxygen present in organic compound. Now if you see the reactivity towards metals, so halogen reacts with metals to form metal halide. तो अगर आप metal का halogen के साथ reaction लें तो metal halides are generally ionic. अगर आप metal को constant रखें और halogen को vary करें तो जैसे जैसे आप down group जाएंगे वो ionic character decrease करेगा. Some metals form halide in more than one oxidation state. तो जो हैलाइड्स हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में होंगे दे विल बी मोर कोवेलेंट, एंड हैलाइड्स इन लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट विल बी मोर आयनिक. दिस इज ड्यू टू पोलराइजेशन इफेक्ट, दैट द कंपाउंड्स इन हायर ऑक्सीडेशन स्टेट दे आर मोर कोवेलेंट, एंड कंपाउंड्स इन लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट्स दे आर मोर आयनिक. नाउ नेक्स्ट इज अबाउट द रिएक्टिविटी ऑफ वन हैलोजन विद अनदर. हैलोजन्स रिएक्ट विद देमसेल्व्स, वन हैलोजन रिएक्ट विद अनदर हैलोजन टू फॉर्म इंटर हैलोजन कंपाउंड्स. इंटर हैलोजन कंपाउंड्स आर मोर एक्टिव देन द प्योर हैलोजन, बिकॉज जो AX बॉन्ड होता है ये पोलर होता है और दूसरे वीकर होता है, क्योंकि चूंकि दोनों डिफरेंट हैलोजन एटम्स होते हैं तो जो ऑर्बिटल का ओवरलैप होता है तो इसके बीच में वो ज़्यादा एक्सटेंड तक नहीं होता है, इसीलिए जो इंटर हैलोजन कंपाउंड्स हैं दे आर रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव देन द प्योर हैलोजन. देर आर फोर टाइप्स ऑफ इंटर हैलोजन कंपाउंड्स, सो दे कैन बी क्लासिफाइड एज AX टाइप, AX3, AX5 एंड AX7 इन ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ +1, +3, +5 एंड +7. AX टाइप है CLF, BRF, BRCL, ICL एंड IBR. सिमिलरली AX3 टाइप है CLF3, BRF3, ICL3. AX5 है CLF5, BRF5, IF5 एंड AX7 इज ओनली कंपाउंड अवेलेबल इज IF7 इन द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ +7, बिकॉज फ्लोरिन इज स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, सो इट कैन ब्रिंग, इट कैन ऑक्सीडाइज द आयोडीन अप टू द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ +7. अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, इसमें स्ट्रक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है इंटर हैलोजन कंपाउंड का, तो ये दो स्ट्रक्चर जनरली पूछे जाते हैं जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं. BRF3 अगर आप देखें तो जो ट्रिक है हाइब्रिडाइजेशन स्टेट निकाल करके, कि BR हैलोजन है तो 7 इलेक्ट्रॉन इसके वैलेंस शेल में होगा, और फ्लोरीन यूनिवेलेंट है एक एक इलेक्ट्रॉन, तो तीनों एटम 3 इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट करेंगे, 10 इलेक्ट्रॉन्स टोटल डिवाइडेड बाई 2, तो 5 पेयर्स हुए. अब बच्चों 5 पेयर्स को एकोमोडेट करना है तो 5 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स होने चाहिए sp3 डी हाइब्रिडाइजेशन. तो ब्रोमीन एक्साइटेड स्टेट में देखिए क्या हो रहा है कि यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर होके यहाँ जा रहा है, तो अब ये sp3d हाइब्रिडाइजेशन होगा. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो लोन पेयर हो जाएंगे ये, क्योंकि ये पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल में, दे विल बिकम लोन पेयर. और ये हाफ फिल्ड ऑर्बिटल तो 3 सिग्मा बांड यहाँ पर बन रहा है, ट्राइगोनल बायप्रमडल ज्योमेट्री 3 बांड बन रहा है. अब चूंकि आप देखिए ये दोनों लोन पेयर हैं तो इनके बीच का रिपल्सन
ज़्यादा होगा तो, और बॉन्ड पेयर रिपल्सन कम होगा, तो ये जो एक्सियल बॉन्ड्स हैं दे आर स्लाइटली टिल्टेड टूवर्ड्स बी आर एफ बॉन्ड, इधर थोड़ा सा टिल्ट होंगे, इस शेप को टी शेप बोलते हैं, जैसे यहाँ टी लिख दिया इस तरह से, तो इसको टी शेप बोलेंगे। क्लियर? हाँ, ये जैसे ट्राइगोनल बाइपिरामिडल हैं तो जो लोन पेयर होंगे वो ऐसी पोजीशन लेंगे जिसमें उनके बीच में मिनिमम रिपल्सन हो, तो ये 120 डिग्री को अकुपाई करते हैं। तो 120 डिग्री का मतलब ये हुआ कि ये जो इक्वेटोरियल बॉन्ड्स हैं वहाँ पर दोनों कॉर्नर में आ गए, और उसके बाद फिर जो एक्सियल बॉन्ड्स हैं दे आर स्लाइटली टिल्टेड, ठीक है, तो इस तरह से टी शेप बन जाएगा। क्लियर? इसके बाद बी आर एफ फाइव का इसी तरह से आप निकाल सकते हैं, यहाँ सेवन, यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन, तो 12 डिवाइडेड बाई 2 सिक्स पेयर्स हो जाएगा sp3 d2 हाइब्रिडाइजेशन। सो दिस इज ऑक्टेडल ज्योमेट्री। ऑक्टेडल ज्योमेट्री में आप देखिए तो इसमें पांच क्या हो जाएंगे, इसमें पांच शेयर्ड पेयर होंगे, ठीक है, और एक लोन पेयर होगा। सो दिस स्ट्रक्चर इज स्क्वायर पिरामिडल, क्योंकि यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन भी एक्साइटेड स्टेट में, ये पेयर्ड इलेक्ट्रॉन पी का भी प्रमोट होके यहाँ जा रहा है, पहले एक ही इलेक्ट्रॉन अनपेयर हुआ था, अभी दोनों इलेक्ट्रॉन अनपेयर होके प्रमोट हो गए डी, तो दो इलेक्ट्रॉन डी आर्बिटल में sp3 d2। तो ये देख रहे हैं आप यहाँ से, ये तो लोन पेयर हो जाएगा, और ये हाफ फील्ड आर्बिटल का है, सिग्मा बांड बनाएंगे, तो यहाँ पर पांच सिग्मा बांड बन जाएगा। तो चार बांड तो ये स्क्वायर्ड वे में रहेंगे 90 डिग्री फ्रॉम ईच अदर, और एक एबव रहेगा वो भी 90 डिग्री पर होगा, और एक पोजिशन जो है वो लोन पेयर अकुपाई करेगा। सो इन दिस वे द प्रेडिक्ट, वी कैन प्रेडिक्ट द ज्योमेट्री ऑफ इंटर हेलोजन कंपाउंड, या किसी भी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री अगर प्रेडिक्ट करना हो तो सबसे पहले उसका हाइब्रिडाइजेशन स्टेट निकालते हैं। इसके बाद बच्चों आपने प्रॉपर्टीज पढ़ी, अब आप देख रहे होंगे कि फ्लोरीन शोज सर्टेन एबनॉर्मल बिहेवियर, शोज सर्टेन प्रॉपर्टीज दैट आर डिफरेंट फ्रॉम अदर मेंबर्स ऑफ द ग्रुप, एंड दीज प्रॉपर्टीज आर कॉल्ड एबनॉर्मल बिहेवियर, एनोमैलस बिहेवियर। तो एनोमैलस बिहेवियर का रीजन जो है वो सेम है जैसे अदर केसेस में आपने देखा था, इट इज ड्यू टू स्मॉलर साइज, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड लो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी, एंड ड्यू टू अब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल इन द बैलेंस सेल। अब हम रिएक्टिविटी की बात करें तो फ्लोरीन मोस्ट रिएक्टिव है, बाकी सबकी रिएक्टिविटी इससे कम होती है। फ्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, -1 है, ये पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट में स्टेबल कंपाउंड नहीं बनाता, बट अदर मेंबर्स फॉर्म कंपाउंड स्टेबल कंपाउंड्स इन द पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट्स ऑफ +1, +3, +5, +7। HF इज लिक्विड, अदर हाइड्रोजन हैलाइड्स आर गैसेस, अगेन दिस इज ड्यू टू इंटर मॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ध्यान देंगे, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग HF कैन फॉर्म KHF2 साल्ट बनाता है। तो एक्चुअली होता यह है कि ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक्सटेंसिव हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगा, HF कैन बी रिटन एज HFN, क्योंकि इवन इन वेपर फेज दे आर एसोसिएटेड बाई हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो जैसे टू मॉलिक्यूल जुड़ के H2F2 बना दिया, ये एसिडिक है, और ये KOH से रिएक्शन किया तो एक OH एक H2O बन गया और KHF2 साल्ट बन गया, तो जबकि KHCl2 साल्ट नहीं बनता है बिकॉज इन HCl देयर इज नो हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब ऑक्सीडाइजिंग पावर फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा होती है, कंपाउंड ऑफ फ्लोरीन आर आयनिक होते हैं बट अदर्स फॉर्म कोवेलेंट कंपाउंड आल्सो। तो ये रहा बच्चों एबनॉर्मल बिहेवियर। अब हम लेंगे क्लोरीन, क्लोरीन जिसको हम डाइक्लोरीन बोलते हैं, क्लोरीन बिकॉज दिस इज डायटॉमिक, द इट वॉज डिस्कवर्ड बाई शीले In 1774, now preparation, chlorine can be prepared by heating concentrated hydrochloric acid with oxidizing agent like MnO2, KMnO4 and K2Cr2O7. So if you see the reaction, when MnO2 reacts with conch HCl, then it forms MnCl2H2O and nascent oxygen. So this nascent oxygen converts HCl into chlorine and water। अब इन दोनों को अगर जो